अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बरकाती ब्रदर की जानिब से मैं हूँ डॉक्टर हकीम मुज़फ़्फ़र। तो नाज़रीन, आज हम बात करते हैं सवाल यानी कफ़। तो यानी हम बात करते हैं ड्राई कफ़ के बारे में। तो ड्राई कफ़ में जिन लोगों को ड्राई कफ़ है, खांसी की शिकायत है यानी सवाल है, तो वो जो मौसम है, सर्दी के मौसम में इस चीज़ की ज़्यादा शिकायत होती है। और खांसी यानी सर्दी में खांसी यानी बलगम की जो मिक़दार होती है वो सर्दी की वजह से बढ़ जाती है। तो उसको नज़ला, पहले नज़ला होता है, उसके बाद में जो बलगम जमा हो जाता है फेफड़ों पर, उसको जो है खांसी की शिकायत होने लगती है, बार बार जो है खांसी होती है। तो आज हम बात करते हैं खांसी के बारे में। तो हमारा एक यूनानी का एक ऐसा तोहफ़ा है जिसके बारे में मैं आज बताता हूँ आपको कि उसकी जो शरबत एजाज़ है उसके बारे में हम बात करते हैं। ये है शरबत एजाज़। तो इसके बारे में, शरबत एजाज़ के बारे में हम बात करते हैं। तो ये जिन लोगों को ड्राई कफ़ की शिकायत है, खांसी ज़्यादा है और नज़ला है यानी कॉमन कोल्ड की शिकायत है, तो वो इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर एक दवा होती है जिसके ऊपर ये बना हुआ होता है, जो इसके अंदर जुज़े आज़म होता है, वो होता है अड़ूसा। उसको हम गुले अड़ूसा या बांसे के नाम से जाना जाता है। तो उसके अंदर जो हमारा ये शरबत एजाज़ है, इसके अंदर जुज़े ख़ास होता है। तो अड़ूसा एक खांसी के लिए बहुत बेहतरीन दवा है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत बेहतरीन और बहुत शानदार काम करता है ड्राई कफ़ के अंदर। और दोस्तों, इसके अंदर बहुत सारी दवाएं पड़ी होती हैं, जैसे गुले बनफ़शा है, गुल बनफ़शा, और गाँव ज़बान है, गाँव ज़बान, और बादियान है, बादियान यानी ख़त्मी है, और एक दवा है सपिस्ता, इसको बोलते हैं हम सपिस्ता। ये बहुत बेहतरीन दवा है जो खांसी में इस्तेमाल की जाती है। तो दोस्तों, इस शरबत एजाज़ के अंदर ये सारी चीज़ें पड़ी होती हैं, और इसमें जो अड़ूसा होता है वो जुज़े आज़म होता है। तो इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी जो मिक़दार ख़ुराक है वो हम 10 ml सुबह और दोपहर शाम, हम 3 वक्त इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। 10 ml सुबह और 10 ml दोपहर, 10 ml शाम, इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नाज़रीन, अगर किसी को कफ़ की शिकायत है और कोई शरबत एजाज़ को नहीं ख़रीद सकता, या कोई अगर किसी को अगर नहीं मिल पा रहा है, तो वो हमारे कॉन्टेक्ट नंबर पर राब्ता करें और शरबत एजाज़ हमारे दवाखाने से अपना बना हुआ भी ख़रीद सकते हैं।